इनमें से किस देश में अमेजन कंपनी ने वैश्विक कंप्यूटर विज्ञान शिक्षा कार्यक्रम अमेजन फ्यूचर इंजीनियर प्रोग्राम लॉन्च किया है? भारत। आयुध निदेशालय के पहले महानिदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? E.R. शेख। अंतर्राष्ट्रीय वृद्ध दिवस कब मनाया जाता है? 1 अक्टूबर। प्रतियोगिता परीक्षाओं की तैयारी के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें।